जैसे कि प्रवेश कर रहे हैं। और देखिए पूनम जी हैं। हाय फ्रेंड्स, बहुत मज़ा आ रहा है और कितना पहाड़ देखने को मिल रहा है इधर। जा रहे हैं लास्ट ब्रिज पे। देखिए हम लोग अभी आ चुके हैं ग्लास ब्रिज का मेन गेट पे। और ये देखिए बहुत धूपा है आज। और ये देखिए मेन गेट। और देखिए पूनम जी क्या कर रही हैं। हाय फ्रेंड्स, हम लोग अब जाएंगे ग्लास ब्रिज पे। ये देखिए मेन गेट का ये जो पूरा सीन कितना अच्छा है। दोस्तों धूपा है बहुत आज। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे और ये गेट है मेन गेट ग्लास ब्रिज का। ग्लास ब्रिज का ही नहीं है, जैसे कि ये मेन गेट है कि यहाँ पे प्रवेश करने के बाद साइकिलिंग यानी कि बहुत कुछ मिलेगा। और ये देखिए दोस्तों अब हम लोग प्रवेश कर रहे हैं मेन गेट से। और देखिए दोस्तों ये रास्ता से हम लोग गुजर रहे हैं और हम लोग ग्लास ब्रिज के पास जा रहे हैं। हाय फ्रेंड्स, और हम लोग जो कि यहाँ पे आ चुके हैं। यहाँ का नज़ारा बहुत मस्त है, बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ से प्रवेश किया जाता है और ये बस टिकट चेक करके। जैसे कि अब जा रहे हैं प्रवेश द्वार से आगे। और यहाँ पे सारे ऑटो लगी हुई है। देखिए दोस्तों ये जो मेन गेट है ग्लास ब्रिज का, और हम लोग आ चुके हैं ग्लास ब्रिज के मेन गेट पे। और ये देखिए पूनम जी प्रवेश कर रही हैं। हम लोग अभी जा रहे हैं। जाने वाले हैं ग्लास ब्रिज पे। पता नहीं डर लग रही क्या, हम तो अभी से सोच रहे हैं। देखिए हम लोग अभी चढ़ रहे हैं इस पे। देखिए ऊपर हम लोग जा रहे हैं हम ग्लास